Good afternoon, everyone. It's your English class, and today we are going to study about clauses. Some part we understood in our previous class, and rest of part we are going to understand are in this class. So let's begin the class. So dear students, in our previous class we studied about clauses, means what are the clauses, right? So I told you, a clause is a combination of a subject and a predicate, right? Like if I say Kamal goes to school, so Kamal is subject and rest of part that is predicate, right? Like if I say I am a student, so I is subject and rest of part is predicate. And even we can also say that at least one finite verb will come in one predicate. Okay, so one predicate is equal to one finite verb. Like suppose I say I am a student, so I is subject and am is finite verb here, right? Or we can say that am a student, that's a predicate. So predicate is equal to one finite verb, right? This example, I am a student because I study in 7th class. So in this sentence, two clauses are there. I am a student, this is a first clause, and second clause because I study in the 7th class. These all the points we understood in our previous class. Second example I gave you, Kamal is a student, that's the first clause because he studies in the 7th class. The second clause, Kamal is subject, predicate is a student, is finite verb here. Same, he is subject because studies in the 7th class, that's a predicate, and studies, that is finite verb, right? Then I told you about finite and non-finite verbs. Firstly, I told you what are the verbs. About verbs, I told you our action words are called verbs, like come, go, play, sit, stand, teach, study. These all the words are the examples of the verbs, right? After that, we studied about finite and non-finite verbs. So I told you about the finite verbs, which are changed according to the number of the subject or the person of the subject or the tense of the sentence. मैंने आपको बताया था कि जो finite verb क्या होती है, ऐसी verbs जो सब्जेक्ट के नंबर बदलने से या फिर सब्जेक्ट का पर्सन बदलने से या फिर सेंटेंस का टेंस बदलने से चेंज हो जाए तो वो वर्ब कहलाती है फाइनाइट वर्ब, राइट? जो चेंज ना हो दैट इज नॉन फाइनाइट वर्ब, वेरी सिंपल, राइट? आफ्टर दैट वी स्टडीड सम एग्जांपल्स, लाइक आई एम ए स्टूडेंट, सो इसमें हमारा सब्जेक्ट है वो आई है, वो फर्स्ट पर्सन है, वी नो दैट व्हाट आर द फर्स्ट पर्सन एंड सेकेंड पर्सन एंड थर्ड पर्सन, and he is our third person. तो हमने क्या किया, subject का person change कर दिया, उसकी वजह से verb change होगी. तो am is जो ये क्या है यहाँ पे finite verb है. Next example, Virat wants to play cricket. Virat हमारा subject है जो third person है. तो Virat and Sachin हमारे यहाँ पे भी subject हैं, but वो third person plural है, यानी कि उसका हमने number change कर दिया subject का. Virat एक होता है, Virat and Sachin एक से ज्यादा होते हैं, तो number change कर दिया. Number change करने से हमारी जो verb change होगी वो verb हमारी होगी finite. Right? They will start playing. They started playing. इसमें they हमारा क्या है? Subject है. और ये हमारा tense है. Simple past. हमने पूरा tense ही change कर दिया. Tense के change होने से verb change हो गई. जो verb change हुई finite verb. Right? तो यहाँ तक हमने समझ लिया था अपनी previous class में. तो आपने एक बात simple ध्यान रखनी है कि जो verb किसी भी तीनों region में से किसी एक region की वजह से अगर change हो जाती है, चाहे उसका टेंस चेंज करने से वर्ब चेंज हो जाए या फिर नंबर चेंज करने से या फिर उसका पर्सन चेंज करने से, अगर उसका उसकी वर्ब चेंज हो जाए तो वर्ब फाइनाइट वर्ब, अदरवाइज नॉन फाइनाइट वर्ब, राइट? आफ्टर दैट वी डिड सम प्रैक्टिस रिगार्डिंग द क्लोजेस. तो क्लोज क्या होते हैं, एक सब्जेक्ट और इसके फाइनाइट वर्ब के कॉम्बिनेशन को क्लोज बोलते हैं. एक सेंटेंस में हो सकता है कि एक से ज्यादा क्लोजेस हो, और ये भी हो सकता है कि उसमें नॉन फाइनाइट वर्ब्स भी बहुत सारी हो, एक हो, दो हो, ना हो. तो नॉन फाइनाइट वर्ब क्लोज नहीं बनाती, सब्जेक्ट प्लस फाइनाइट वर्ब ही क्लोज बनाती है, राइट? सो वी डिड सम प्रैक्टिस रिगार्डिंग दीस सेंटेंसेस, लाइक हाउ मेनी क्लोजेस आर देयर. आई आस्क दिस पॉइंट फ्रॉम यू ऑल, एंड बाय द 10th सेंटेंस वी डिड द प्रैक्टिस, राइट? नाउ वी हैव कम ऑन द सेंटेंस नंबर 11. अगेन आई वॉन्ट टू आस्क सम क्वेश्चन. एकांश प्लीज stop the video, turn off the video please. Ekansh, nobody is allowed to start the video unless or until I permit him or her, right? When I permit, then you can open, otherwise no. Remember this point, dear students. Okay, so please tell me, raise your hand if you can give me the answer. I have written only one word, come, then full stop.
Can you tell me how many closes are there in this sentence? अगर मैं एक सिंपल वर्ड लिखता हूँ कम, उसके बाद फुल स्टॉप मैंने मेंशन कर दिया, तो क्या ये क्लोज है या नहीं है? कितनी क्लोज है सेंटेंस में? रेज योर हैंड इफ यू कैन लेट मी नो दैट. अगर मैंने कम वर्ड लिखा तो इस सेंटेंस में कितनी क्लोज है? ध्यान रखना, क्लोज जो होता है वो सब्जेक्ट और फाइनाइट वर्ब के कॉम्बिनेशन को बोलते हैं. ट्राई टू गिव द आंसर, डोंट बी अफ्रेड प्लीज, जस्ट शो मी योर करेज. Ekansh, you please tell me. Please wait, let me do some setting from my end. Please wait. Yes. Ekansh, you please tell me. Is that close or not? Sir, no. Sir, ये close नहीं, क्योंकि इसमें subject और predicate तो है ही नहीं कोई. इसमें subject और predicate नहीं. Okay, very good. You have tried. ये सिर्फ एक verb है इसमें सिर्फ. Verb ही हुई है. Good. Okay, anyone else? Manika? What do you say about this? So, इसमें कोई भी clause नहीं है, इसमें subject नहीं आ रहा finite verb के साथ. It means what I am telling you, you are all are getting that point. Very good. So, dear students, remember this. This is an imperative sentence. ये जो word है ना, ये imperative sentence है. मैं इसको ऐसे बोल सकता हूँ, come here, right? So, come there, come in this way. किसी तरह बोल सकता हूँ. ये सब सेंटेंस है वो इंपेरेटिव है, और एक सेंटेंस में कम से कम एक क्लोज तो होती ही है. फिर आप सोचोगे कि सर ने आपने तो बोला है अभी कि क्लोज क्या होता है, सब्जेक्ट प्लस फाइनाइट वर्ब का कॉम्बिनेशन होता है. तो वर्ब तो है इसमें, बट इसमें सब्जेक्ट क्या है? तो ध्यान रखना बेटा, इंपेरेटिव जो सेंटेंस होते हैं ऐसे सेंटेंस जिसमें किसी को हम कुछ करने के लिए कहते हैं, जैसे किसी को ऑर्डर दे रहे हैं, किसी को कमांड कर रहे हैं, किसी से रिक्वेस्ट कर रहे हैं, किसी को एडवाइस दे रहे हैं, इधर आओ, कम हेयर, खाना खा लो, टेक फूड, ईट फूड, सो जाओ, प्लीज स्लीप. ठीक है, तो कुछ भी हम ऑर्डर करते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं, कमांड करते हैं, तो वो सेंटेंस क्या होते हैं? हमारे इंपेरेटिव. इंपेरेटिव सेंटेंस में जो सब्जेक्ट होता है वो हमेशा यू होता है, जिससे हम जो हमारे सामने होता है लिसनर जो होता है, हम उसको ही बोल देते हैं. वो एक्शन लिसनर को परफॉर्म करना होता है. जिसमें कह रहा हूँ कम, तो जो सुन रहा है उस बात को मैं उसी को कह रहा हूँ, वही काम, वही आने का काम वही करेगा. मैं कहता हूँ स्टैंड अप, जो उस बात को सुन रहा है वही उस एक्शन को परफॉर्म करेगा. खड़े होने का काम वही करेगा जो उसको सुन रहा होता है. तो जो इंपेरेटिव सेंटेंस होते हैं उसमें सब्जेक्ट हमेशा यू होता है. जैसे ये सेंटेंस हमारा इंपेरेटिव, इसमें हम कुछ करने के लिए कह रहे हैं. क्या करने के लिए कह रहे हैं? आने के लिए कह रहे हैं, कम. बट इंपेरेटिव सेंटेंस में जो हमारा सब्जेक्ट होता है वो लिखा या बोला नहीं जाता, वो अंडरस्टूड होता है. यानी कि जो सुनता है उस बात को उसको पता होता है कि सब्जेक्ट वही होता है, यानी कि यू सब्जेक्ट होता है. तो इंपेरेटिव सेंटेंस में हमारा सब्जेक्ट हमेशा यू होता है, वो लिखा या बोला नहीं जाता, वो हिडन होता है, बट होता तो है. इसलिए इस सेंटेंस का सब्जेक्ट जो है वो यू है. तो सब्जेक्ट हमारा यू है जो लिखा या बोला नहीं जाता, और हमारी वर्ब यहाँ पे कम होगी, राइट, मेन वर्ब होगी. तो इसलिए ये सेंटेंस हमारा इंपेरेटिव है और ये एक क्लोज है. ध्यान रखना, इंपेरेटिव सेंटेंस एक क्लोज होती है, उसमें हो सकता है कि हम एक वर्ब, देखो एक और आइडेंटिफिकेशन है इसकी कि लास्ट में मैंने फुल स्टॉप मेंशन किया हुआ है. फुल स्टॉप सिर्फ हम सेंटेंस कंप्लीट होने पे ही मेंशन कर सकते हैं. अगर कोई सेंटेंस नहीं है, फ्रेज है, तो हमें फुल स्टॉप नहीं आएगा, राइट? सो दैट इज अ क्लोज, रिमेंबर दिस. ओके, नेक्स्ट पॉइंट. नेक्स्ट इज दैट, please wait, don't go before he comes, don't go or do not go before he comes. Can you let me know that? Please wait, let me do some setting. Yes, please raise your hand and please let me know how many clauses are there. Sentence ko padho aur mujhe batao ki sentence mein kitni clauses hain. Come on guys, try to give the answer. Sentence number 12. Tell me how many clauses are there in this sentence. Don't go means do not go before he comes. Uske aane se pehle mat jao. You want to say like that. Ekansh, yes please. Good, very good. Sir, one clause hai.
वन क्लोज है। कैसे कैसे पता लगा वन क्लोज है? सर ही के बाद वो है सर, सर फाइनाइट वर्ब ही के बाद। डोंट गो एक क्लोज है या नहीं है? सर ये सर है सर क्लोज। कितने क्लोज हुए इसमें? सर फिर टू। टू क्लोज हुए ना, वो भी इंपेरेटिव सेंटेंस है, उसको नेगेटिव फॉर्म में यूज कर लिया मैंने। मैं से बोलता हूँ कम, मैं से बोलता हूँ डोंट कम, राइट? तो क्लोज हुआ ना वो। तो ये सेंटेंस सेंटेंस में भी हमारे दो क्लोज हैं। फर्स्ट इज डू नॉट गो, सेकेंड इज दैट ही कम्स। ओके, सो इन दिस सेंटेंस टू क्लोजेस आर देयर। फर्स्ट इज इंपेरेटिव, सेकेंड इज सिंपल स्टेटमेंट। सी द नेक्स्ट सेंटेंस। Sentence is that everybody left just after the function. Everybody left just after the function. So please let me know how many clauses are there. Come on, guys, do fast. Hurry up. Raise your hand. Yug Chaudhary, you please tell me how many clauses are there. Now I will have to say your name, then you will try to give the answer. Yes, sir. How many clauses are there? Sir, count subject and finite verb. Subject को count करो, finite verbs को count करो, उतने ही clauses हैं हमारे, very simple. Verb कितनी है इसमें? Sir, verb? Verbs, जो verb होती है हमारी, इस sentence में कितनी है? एक है, दो है, तीन है, चार है? सर एक है। और सब्जेक्ट है इसमें उस वर्ब का? यस सर। तो कितने क्लोज हुए? सर एक। तो फिर इतना टाइम क्यों लगा रहे हो आंसर देने में? ओके, सो गुड, बट यू हैव ट्राइड। सो आंसर इज वन क्लोज इन दिस सेंटेंस। नेक्स्ट सेंटेंस सी दैट दे एक्सपेक्टेड हिम टू डू ऑल द वर्क। दे एक्सपेक्टेड हिम टू डू ऑल द वर्क। In this, how many clauses are there? Palak? Palak, beta, you please try to give the answer. Yes, sir. They expect him to do all the work. How many clauses are there in this sentence? Palak, give me the answer. Yes, sir. Sir, there is one clause. There is only one clause. Very good. Right answer. जो यहाँ पे हमारा subject है, that is they, और expect उसकी main verb है, तो वो finite verb हुई। जो do है, to do है, वो हमारे non finite verb। अगर हम tense को tense change कर देंगे, subject change कर देंगे, number change कर देंगे subject का, तभी वो change नहीं होगी, तभी वो to do ही लिखी जाएगी, right? To के बाद लिखे जाने वाली verb हमारी non finite verb होती, right? तो इसमें एक ही finite verb है, एक subject, उसमें एक clause हुआ, okay? Next. I had something to eat before leaving. I had something to eat before leaving. How many clauses are there? Let me know, please. How many clauses are there in this sentence? Sentence number 15. Gracie, beta, you please give me the answer. Gracie, yes, you please give me the answer. Gracie, unmute yourself and give me the answer. Dear students, you should always participate in the class. Don't be only listener. It is not good habit. If you do not participate, then how can you understand the concept? Okay. So your answer is either right or wrong. It doesn't matter. At least you should show the courage to give the answer. Right? That is the main thing. Ayush, you please tell me. Ayush, please tell me how many clauses are there in this sentence. Ayush, please tell me. Dear students, if you do not give me the answer, then what is the benefit of attending the class? Leave the class if you do not want to give the answer. Aditya, you please give me the answer. Aditya,
टेल मी अबाउट सेंटेंस नंबर 15. मुस्कान बट यस यू प्लीज टेल मी. यस सर. सो देयर इज वन क्लोज. देयर इज वन क्लोज. ओके वेरी गुड राइट आंसर. देयर इज ओनली वन क्लोज बिकॉज आई इज सब्जेक्ट एंड हेड इज फाइनाइट वर्ब. रेस्ट ऑफ आई मीन्स टू ईट आई हैव टोल्ड यू ऑलरेडी दैट इज नॉन फाइनाइट वर्ब. जो टू प्लस रूट फॉर्म टू प्लस फर्स्ट फॉर्म होती है वो हमारी नॉन फाइनाइट वर्ब होती है. तो इसमें तो फाइनाइट वर्ब एक ही हुई वो क्या है हैड हमारी. तो इसमें ये सेंटेंस हमारा क्या हुआ इसमें एक ही क्लोज हुई. अगर आपको क्लोजेस नहीं पहचानने आए तो आगे आप सेंटेंस के टाइप्स नहीं पहचान पाओगे. आगे आप नाउन क्लोज क्या होते हैं एडजेक्टिव क्लोज क्या होते हैं एडवर्ब क्लोज क्या होते हैं वो नहीं बता पाओगे. ओके नेक्स्ट सेंटेंस गिव मी द आंसर वेरी फास्ट. आई डोंट एंजॉय प्लेइंग टेनिस इन द रेन. व्हाट कैन बी द आंसर ऑफ दिस सेंटेंस. हु विल गिव मी द आंसर. कम ऑन मानिका यू प्लीज टेल मी. सर वन क्लोज है इसमें. वन क्लोज है क्योंकि इसमें डू नॉट एंजॉय आई सब्जेक्ट एंड डू नॉट एंजॉय फाइनाइट वर्ब है एंड प्लेइंग जो है नॉन फाइनाइट वर्ब है तो इसलिए इसमें एक ही क्लोज हुआ. वेरी गुड राइट आंसर. प्लीज गो ऑन द म्यूट मोड मानिका. वेरी गुड यू आर ट्राइंग वेरी वेल. Next sentence. Okay, next point we have to understand here. Please understand it very carefully. Now we are going to understand about types of sentences. Right? According to their structure. So, dear students, हमने पढ़ रखा है पहले भी sentence जो होते हैं declarative होता है उसके बाद interrogative sentence होता है imperative होता है optative होता है exclamatory होता है. तो वो जो sentence के type है ना वो उसके meaning के आधार पर. अब जो हम सेंटेंस के टाइप पढ़ने वाले हैं ना वो उसके स्ट्रक्चर के आधार पर. जैसे कि हमें पता है कि इंग्लिश में अगर किसी के टाइप बनते हैं तो वो मीनिंग के आधार पर बनते हैं या उसकी बनावट के आधार पर बनते हैं. साइंस की तरह कोई टेस्ट नहीं होता कोई कलर नहीं होता इन चीजों में वर्ड्स में. तो हम क्या करते हैं उनके मीनिंग या टाइप मीनिंग या स्ट्रक्चर के आधार पर उनके टाइप्स बनाते हैं. तो अब जो हम पढ़ने वाले हैं सेंटेंस के टाइप वो स्ट्रक्चर के यानी कि बनावट के आधार पर. So basically three types of sentences are there. First is simple sentence, right? Second is compound. Third is complex. Simple, compound and complex. Simple, compound and complex. These three types of sentences are there, right? So dear students, if there is only one clause in a sentence, it means that sentence is simple sentence. अगर किसी sentence में केवल एक ही clause है, clause पहचानना मैंने आपको सिखा दिया कि subject plus finite verb, ठीक है? अगर sentence में केवल एक ही clause है, तो वो clause कहलाएगी हमारी simple sentence, right? More than one clause. If in any sentence there are more than one clause, so it means it can be compound sentence or complex sentence. अगर किसी सेंटेंस के अंदर एक से ज्यादा क्लोज हैं, दो क्लोजेस हैं, तीन क्लोजेस हैं, तो वो जो सेंटेंस होगा वो सेंटेंस या तो कंपाउंड सेंटेंस होगा या कॉम्प्लेक्स सेंटेंस होगा. बच्चों ध्यान रखना अब मैं क्लोज की बात नहीं कर रहा मैं टाइप ऑफ सेंटेंसेस की बात कर रहा हूँ. सेंटेंस के जो टाइप बनते हैं एक क्लोज हो तो सेंटेंस हमेशा सिंपल होता है. अगर सेंटेंस में एक से ज्यादा क्लोजेस हो तो वो सेंटेंस या तो कंपाउंड सेंटेंस कहलाता है या कॉम्प्लेक्स सेंटेंस कहलाता है. राइट. नेक्स्ट पॉइंट वी हैव टू अंडरस्टैंड डियर स्टूडेंट्स हाउ कैन वी कम टू नो दैट इज कंपाउंड सेंटेंस और कॉम्प्लेक्स सेंटेंस. बिकॉज सिंपल सेंटेंस वी कैन आइडेंटिफाई वेरी इजिली बिकॉज देयर विल बी ओनली वन क्लोज. राइट. But if there are more than one clauses, so how can we identify that? Is that compound or complex? तो हमें ये समझना है कि अगर सेंटेंस के अंदर एक ही क्लोज हो तो वो सिंपल सेंटेंस है. बट हमें कैसे पता लगेगा अगर सेंटेंस में एक से ज्यादा क्लोजेस हैं, उनको कंपाउंड बोले या कॉम्प्लेक्स बोले. Let's understand this point. See this sentence. Pawan is my friend, but he does not help me. This is called compound sentence. And why we say it compound? This I will reveal very soon. Please stay connected. Second is Pawan is my friend because he always helps me. Second sentence है वो complex sentence है थोड़ी सी formation change की है इसलिए यहाँ पे ये complex sentence है. Right? क्यों है complex? Let's talk about this. देखो
ये हमने समझ लिया कि अगर सेंटेंस में एक क्लोज है तो सेंटेंस सिंपल है, राइट। अगर एक से ज्यादा है तो वो सेंटेंस हमारा कंपाउंड, राइट। अब पॉइंट ये समझना है कि अगर क्लोज के अंदर जो कंजंक्शन यूज की जाती है, जैसे बट एंड बिकॉज, दीज आर द कंजंक्शंस। कंजंक्शंस क्या होती हैं? जो दो क्लोजेस को जोड़ने का काम करें, दो फ्रेजेस को जोड़ने का काम करें, दो वर्ड्स को जोड़ने का काम करें, उन्हें कंजंक्शन बोलते हैं, राइट। तो जब हमने कंजंक्शन पढ़े थे, हमने उसके टाइप्स पढ़े थे, सबॉर्डिनेट और कोऑर्डिनेट। अगर कंजंक्शन दो क्लोजेस के बीच में जो यूज की गई है वो कंजंक्शन कोऑर्डिनेट हो तो वो सेंटेंस कहलाएगा हमारा कंपाउंड। कोऑर्डिनेट कंजंक्शन मैं आपको बता दूंगा कि कोऑर्डिनेट कंजंक्शन कौन कौन सी होती हैं, उसके अलावा जो रह जाएंगी वो सारी सबॉर्डिनेट कंजंक्शन। बस आपने इसका रूल याद रखना है, क्लोज की दो क्लोजेस के बीच में जो कंजंक्शन आएगी, इफ दैट इज कोऑर्डिनेट कंजंक्शन, सो इट मींस दैट टाइप ऑफ सेंटेंस इज कंपाउंड सेंटेंस, राइट। नेक्स्ट पॉइंट, इफ that conjunction which has been used there, that is subordinates, it means you are talking about the complex sentence, that sentence is complex, right? जो conjunction उनके बीच में आती है वही बताती है कि वो sentence हमारा compound है या complex है। ध्यान रखना, अगर coordinate conjunction दी हो तो वो sentence कहलाएगा हमारा compound, अगर subordinate conjunction दी हो तो वो कहलाएगा हमारा कॉम्प्लेक्स सेंटेंस, सिंपल, कंपाउंड और कॉम्प्लेक्स। अब हमें ये समझना है कि हमें कैसे पता लगेगा कि वो कंजंक्शन जो है वो कोऑर्डिनेट है या सबॉर्डिनेट है, राइट। सो लेट्स अंडरस्टैंड दिस पॉइंट, कोऑर्डिनेट कंजंक्शन। सो डियर स्टूडेंट्स, देयर आर सो मेनी कंजंक्शन व्हिच आर कोऑर्डिनेट कंजंक्शंस, बट दीज कंजंक्शन बेसिकली यूज्ड इन द क्लोजेस व्हेन वी मेक एनी सेंटेंस after joining the clauses. So these conjunctions you have to remember, and this acronym aapko yaad rakhna hai. Acronym kya hota hai ki jab hume kuch words ko yaad karna hota hai, un words ke first letter ko leke ek naya word bana dete hain, to wo word kehlata hai acronym. To apne ye acronym yaad rakhna hai, fanboys, right? F means fanboys. In spelling you will see that 7 letters are there, fanboys. F for four, A for and, N for nor, B for but, O for or, Y for yet, and so, S for so. तो अपने ये कंजंक्शन याद रखनी है, ये कंजंक्शन दो क्लोजेस को जोड़ती है, इन कंजंक्शन को हम कोऑर्डिनेट कंजंक्शन बोलते हैं। अगर सेंटेंस में कोई दो क्लोज जुड़ी हुई हो और ये इन कंजंक्शन के द्वारा जुड़ी हो, इनमें से कोई भी कंजंक्शन जुड़ी हो, तो वो जो सेंटेंस होगा वो कहलाएगा हमारा कंपाउंड सेंटेंस। ध्यान रखना, अगर कोऑर्डिनेट कंजंक्शन आए तो कंपाउंड सेंटेंस, उसके अलावा अगर सबॉर्डिनेट कंजंक्शन आए, सबॉर्डिनेट कौन सी होती है, इनको छोड़ के कोई भी कंजंक्शन आए जो दो क्लोजेस को जोड़ रही हो, तो वो कंजंक्शन कहलाएंगे हमारी सबॉर्डिनेट, जैसे व्हेन, वेयर, हाउ, व्हाई, इफ, बिकॉज़, अंटिल, अनलेस, आफ्टर, बिफोर, एटसेट्रा, राइट। सो इसके अलावा कोई भी कंजंक्शन आए तो हमने वो समझ लेना है कि वो जो कंजंक्शन है सबॉर्डिनेट है, राइट। सी सम एग्जांपल्स, suppose that the return Pawan is my friend, a simple sentence, right? Because there is only one clause, Pawan is my friend. Pawan is subject and is, that's a finite verb, so it means there is only one clause, so that's why we can say it's simple sentence. But see the next sentence, Pawan is my friend but he does not help me, right? So basically in coordinate conjunction we add the result, is the, and the result can be general or that is opposite also, right? So you can see that but conjunction we have used here, and but is, that is word in the fanboys. I have told you that's a coordinate conjunction, but is there, right? So but, that is a coordinate conjunction, and by this we can say this combination of two clauses is called compound sentence, right? But now see the next sentence, Pawan is my friend because he always helps me. So in this sentence, because conjunction I have added in this. So because is subordinate conjunction. So these 7 conjunction about coordinate conjunction you need to learn, and rest of conjunctions are your subordinate conjunctions. Remember this point. Okay. So agar conjunction subordinate ho, तो वो sentence का sentence कहलाएगा हमारा complex. अगर conjunction coordinate हो तो वो सेंटेंस कहलाता है हमारा कंपाउंड। अगर सेंटेंस में क्लोज ही एक ही हो, कोई कंजंक्शन दी ही ना हो, तो वो सेंटेंस कहलाएगा हमारा सिंपल, राइट।
So now we will do some practice on the behalf of this understanding. So first of all, do one thing, dear students, raise your hand if you want to ask anything. यहां तक कुछ कोई डाउट हो